નમસ્તે વિદ્યાર્થી મિત્રો યોગી એજ્યુકેશન ગુજરાત યુટ્યુબ ચેનલ માં સ્વાગત છે તમારું સ્ટુડન્ટ્સ આજે આપણે જોઈશું ધોરણ આઠ વિષય હિન્દી ચેપ્ટર નંબર ત્રણ અંતરિક્ષ પરી સુનિતા વિલિયમ્સ જે સો અધ્યયન પોથીમાં તમારું ચેપ્ટર ત્રણ જે છે એ ચેપ્ટરનું ત્રીજાનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન તો વિદ્યાર્થી મિત્રો ખાસ ચેનલને હજી સુધી તમે સબસ્ક્રાઈબ નથી કરી ચેનલને સબસ્ક્રાઈબ કરી દો વિડીયોને લાઈક પણ કરી દો અને ધોરણ ત્રણ થી આઠની જે ત્રિમાસિક પરીક્ષાના મોડેલ પેપર પણ આપણી તમારી આવનારી પ્રથમ પરીક્ષા જે છે એ પ્રથમ પરીક્ષા માટે પણ મોડેલ પેપર આપણી યુટ્યુબ ચેનલ પર તમને મળી રહેશે અને ધોરણ ત્રણ થી દસ સુધીની તમામ સ્વ પોથીનું સોલ્યુશન પણ આપણી યુટ્યુબ ચેનલ પર કરવામાં આવે છે તો ખાસ चैनल ने सब्सक्राइब कर दो वीडियो ने लाइक पण कर दो तीसरा चैप्टर छे अंतरिक्ष परिसुनीता विलियम्स तो फर्स्ट जोइए आपने प्रश्न एक सही विकल्प चुनकर बॉक्स में राइट का निशान कीजिए फर्स्ट क्वेश्चन सुनीता विलियम्स की माता किस देश की रहने वाली थी तो સાચો उत्तर छे युगोस्लाविया नेक्स्ट सुनीता के पिता का व्यवसाय क्या था सही उत्तर है डॉक्टर का तो विद्यार्थी मित्रों तुम्हारी जे आवणारी

ऊंचा होना मुहावरे का अर्थ क्या होता है तो सही उत्तर है गर्व होना दिन में दिखाई देने वाले सपनों का शपनों को क्या कहते हैं सही उत्तर है, द्री, का क्या होता है? तो भाग्यवान शब्द का लिंग परिवर्तन होता है भाग्यवती नेक्स्ट जिस शब्द के अंत में आनी या आनी लगा हो वह शब्द कौन सा है सही उत्तर है शेठानी अवकाश यानी कि अंतरिक्ष में जाने के लिए किस प्रकार के परिवहन की जरूरत पड़ती है सही उत्तर है अंतरिक्ष यान कल्पना चावला भारत के किस प्रांत की रहने वाली थी तो सही उत्तर है हरियाणा दीपक भाई पंड्या न्यूरो सर्जन थे अर्थात स्नायु तंत्र के चिकित्सक थे प्रश्न दो प्रश्न के उत्तर लिखिए सुनीता विलियम्स को किस चीज से अधिक लगाव था

જે ત્રિમાસિક પરીક્ષા માટે જે મોડેલ પેપર ઘણા ઉપયોગી થશે તો વિદ્યાર્થી મિત્રો ખાસ જોઈ લો સંપૂર્ણ જે વિડીયોમાં સમજૂતી સાથે જણાવવામાં આવે છે ગણિત વિષયમાં પણ સંપૂર્ણ દાખલાઓની સમજૂતી પણ જણાવવામાં આવી છે જોઈએ આગળ વ્યવહાય વ્યવસાયિક અનુભવ કે લીધે સુનિતા કબોર કિનકિન અકાદમી સે જુડી સ્પેસ વોક પ્રશિક્ષણ મેં સુનિતા કો કિસ અનુભવ સે સહાયતા મિલી તો પર યુ સારા આન્સર દિયા ગયા હૈ સુનિતાને અંતરિક્ષ મેં રહકર ક્યા क्या कार्य किए नेक्स्ट प्रश्न के उत्तर लिखे यदि आप अंतरिक्ष में जाए तो सबसे पहले कौन कौन से कार्य करेंगे तो पे students, आप अपना क्वेश्चन लिख सकते हो आप क्या आपने कभी धरती पर से चांद या अन्य ग्रहों को गौर से देखा है अपना अनुभव लिखिए नेक्स्ट हमें अपने सपनों का सफल बनाने हो तो क्या करना पड़ेगा तो स्टूडेंट्स आपको भी जो अभी स्कॉलरशिप एग्जाम जो है ज्ञान साधना और एन डब्ल एम इसके के लिए आपको पढ़ना पड़ेगा बुक का हर एक जो चैप्टर है वो आपको रीड करना पड़ेगा तभी आप ज्ञान साधना और एन डबल एस की जो एग्ज़ाम है उसको आप सफल जो मेरिट में आप आ सकोगे नेक्स्ट सुनीता को पूरे विश्व की बेटी कहना सही है या नहीं अपने सुझाव लिखिए तो यहाँ पे भी आप अपनी सोच यहाँ पे लिख सकते हो अंतरिक्ष यात्रा में आने वाली कठिनाइयों को अपने शब्दों में लिखिए नेक्स्ट निम्नलिखित पंक्तियों का भावार्थ अपने शब्दों में लिखिए कोशिश करने वालों की हार नहीं होती लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती तो ये अपने जीवन में भी ये पंक्ति जो है लागू होनी चाहिए कि कभी भी हमको डरना नहीं चाहिए स्टूडेंट्स और जो आने वाली हर परिस्थिति में डट कर मुकाबला करना चाहिए नेक्स्ट देखते हैं नीचे दिए गए चित्रों को ध्यान से देखिए और पहचान कर उनके बारे में जानकारी इकट्ठा करके लिखिए तो पी टी उषा है नेक्स्ट नाम एनी बेसंट एटनी बेसंट नेक्स्ट मदर टेरेसा नेक्स्ट कल्पना चावला साइना नेहवाल लता मंगेशकर नीचे दिए गए चित्रों को ध्यान से देखिए और गुब्बारों में लिखे अर्थ को उसके मुहावरे के साथ रेखा करके जुड़िए तो ये आप लोग को खुद को करना है ये नेक्स्ट अपने विचार लिखे यदि सुनीता विलियम्स अंतरिक्ष यात्री न होती तो यहाँ पे सारा आंसर दिया गया है आप यहाँ पे अपनी सोच भी लिख सकते हो यदि आप अंतरिक्ष यात्री बन जाए तो तो स्टूडेंट्स आप अगर जो अंतरिक्ष यात्री बनोगे तो आप क्या करोगे तो आप यहाँ पे अपना क्वेश्चन आंसर लिख दीजिए नेक्स्ट यदि हमारा घर चंद्र पर होता तो, तो यहाँ पे भी आप अपना सोच लिख सकते हो यदि एक दिन सुबह उठे और आपको पता चले कि आपका घर एक द्वीप के ऊपर है और वहां आपकी सिवा कोई नहीं है तो तो ये भी आप अपना सोच लिख सकते हो नेक्स्ट देख क्वेश्चन एट नीचे दिए गए चित्रों को देखिए और उसके आधार पर पुल्लिंग और स्त्रीलिंग शब्दों को जोड़ बनाकर लिखिए तो यहाँ पे राजा तो सही उत्तर है रानी शेर शेरनी वर सही उत्तर है वधु लड़की तो सही उत्तर है लड़का दादा तो सही उत्तर है दादी तो स्टूडेंट्स अभी भी आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए वीडियो को लाइक भी कर दीजिए यहाँ पे वत्सल नाइन भाग एक ना वीडियो अपलोड करो ने ओके थैंक यू थैंक यू પરંતુ વત્સલ ગાંધી હવે પછી જે પ્રથમ પરીક્ષાની તૈયારી કરવી પડશે તો ખાસ વિદ્યાર્થી ધોરણ નવ ધોરણ ત્રણથી આઠ સુધીના તમામ મોડેલ પેપરો માટે તૈયારી ચાલે છે તો પ્રથમ ભાગ તમે બીજા કોઈ યુટ્યુબરના પણ વિડીયો જોઈ શકો છો ઘણા બધા વિડીયો મૂકવામાં આવ્યા પણ છે આપણી ચેનલ પર તમને હર હંમેશ માટે સપોર્ટેડ રહેશે અને ધોરણ દસ માટે તો ખાસ અને ધોરણ આઠ માટે પણ જે જ્ઞાન સાધના અને એન પરીક્ષા માટે પણ સંપૂર્ણ તૈયારી કરવામાં આવે છે

जय हिंद बाड़को वंदे मातरम जय जय गरवी गुजरात